अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल फन एंड कुक विद अली। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि सर्दियां आ गई हैं और अभी तो आगे और भी आएंगी, लेकिन मुझे तो अभी से बहुत सर्दी लग रही है। सर्दी का सीज़न आपकी लाइफ को कितना बदल देता है ना, मतलब आप अपने सोफ़ा पर भी अपने ब्लैंकेट के बगैर बैठ ही नहीं सकते, वरना आपकी आइसक्रीम बन जाएगी ना ब्राउनी बनाई जाए। हमारी ब्राउनी अब रेडी हो चुकी है, बन चुकी है। इट्स टाइम टू टेस्ट। बहुत सॉफ्ट है, नम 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 नम, बहुत मज़े की है। आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि मैंने इसमें बनाते वक्त, बेक करते वक्त मैंने आपको ये नहीं बताया कि मैंने इसे कितने मिनट्स के लिए किस स्पीड पर माइक्रोवेव में बेक किया। अब हर एक के माइक्रोवेव का सिस्टम डिफरेंट होता है, मेरे का डिफरेंट है, आपके का डिफरेंट होगा, तो इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकता। आपके पास वो माइक्रोवेव जब आता है उसके साथ एक कॉपी होती है, आप उसमें देख लें तो आपको पता लग जाएगा कि किस टेम्परेचर पे उसमें लिखा होता है। तो मैं मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और इस वीडियो को लाइक किया और शेयर किया। अगर कर दिया तो अब आप बाय बाय, टाटा एंड अल्लाह हाफिज़।